Choose the right word for each picture from the words given in the bracket. So kids, यहाँ पे आपको कुछ pictures दिए हुए हैं जो music से related है. आपको यहाँ पे brackets भी दिए हुए हैं. इसमें से जो word वो pictures को suit करता है वो हमें वहाँ पे लिखना है. So for example, see the first one. What do you think it is? Yes, it is a concert. So वहाँ पे आएगा concert. Now, see the second picture. Yes, second picture is correct. It's an orchestra. Okay, then see the third picture. So third picture mein we have to give two words. So see the first one here who is singing, okay, with the harmonium, who is singing. He is the live performer. Usse live performer bolte hain. And that will come in fourth one. And in the third one, the one who is accompanying the live performer is known as accompanist. Okay, now let's move to the next activity. Activity 7. Here are two news items published in English newspapers. Read the news and write a paragraph on music therapy. So, यहाँ पे है ना दो news items है जो English newspaper में publish किए गए हैं. हमें ये news को पढ़ना है और उसके ऊपर हमें एक paragraph लिखना है music therapy के ऊपर. So, here see the first one. Music therapy in the kitchen. January 9, 2014. Listening to music while cooking takes away the boredom from this everyday activity. सो बोलते हैं म्यूज़िक थेरेपी किचन में किस तरह से काम में आती है. सो ये January 9, 2014 को पब्लिश किया है कि अगर कोई भी कुकिंग के टाइम पे म्यूज़िक सुनता है तो वो जो लाइफ में जो बोर्डम रहता है ना, जो बोरिंग चीज़ें रहती है ना, वो दूर कर देता है. लिसनिंग टू गुड म्यूज़िक इज़ ऑलवेज प्लेजेंट एक्सपीरियंस. गुड म्यूज़िक को सुनना हमेशा एक प्लेजेंट हैप्पी एक्सपीरियंस होता है. Listening to music while working in the kitchen and doing chores makes it a more relaxing experience. So, हम जब भी म्यूज़िक को सुनते हैं और किचन में काम करते हैं और जो भी हम चोर्स करते हैं, चोर्स मतलब जो भी हमारा रूटीन टास्क रहता है ना, जो भी हम करते हैं छोटे छोटे काम घर में, उसे हम चोर्स कहते हैं. वो बहुत ही रिलैक्सिंग एक्सपीरियंस रहता है. नाउ नेक्स्ट article. Music therapy soon in government hospital. May 1, 2012, Shimoga. The state government has decided to bring music therapy in government hospitals. तो ये शिमोगा के बारे में है. शिमोगा is a city in Karnataka. Okay, so वहाँ पे की जो state government है उन्होंने decide किया है कि वो जल्द से जल्द music therapy government hospitals में लेके आएगी और वहाँ पे की जाएगी. Health education minister announced this in Shimoga on Monday. वहाँ के जो हेल्थ एजुकेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने शिमोगा में मंडे को ये अनाउंसमेंट किया है. द प्रोग्राम विल बी इंट्रोड्यूस्ड इन गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स इन शिमोगा, बैंगलोर एंड मैसूर. सो ये जो प्रोग्राम है वो कर्नाटक की तीन सिटीज़ में इंट्रोड्यूस किए जाएंगे. वन है शिमोगा, सेकेंड इज़ बैंगलोर एंड थर्ड इज़ मैसूर. ओके, नाउ किड्स, म्यूज़िक थेरेपी के ऊपर अब आपको एक छोटा सा पैराग्राफ लिखना है. ठीक है, सो डू राइट इट. Moving to the next activity. Activity 8. Read the passage. Tana and Riri. So kids, yahan pe abhi ek story hai, which is a very good story, interesting story. Do listen it. Okay, ye Tana aur Riri ki story hai. According to a legend, once the Mughal Emperor Akbar heard about the wonderful effect of Raag Deepak. So according to a legend, legend यानी a traditional story जो बहुत ही popular होती है. okay, तो एक बार मुगल emperor अकबर ने ये राग दीपक के बारे में सुना था जिसका इफेक्ट बहुत ही वंडरफुल होता है, ऐसा उन्होंने सुना था. He was fascinated by this idea and asked his court musician Tansen to sing राग दीपक, the राग of fire. So मुगल emperor अकबर ये idea से बहुत ही fascinate हो गए थे. fascinate मतलब इंटरेस्टेड हो गए थे, वो उनको बहुत अच्छा लगा ये आइडिया. तो उन्होंने अपने कोर्ट में जो म्यूजिशियन था तानसेन जिनका नाम था, उनको कहा कि तुम राग दीपक गाओ, जिसको राग ऑफ फायर भी कहा जाता है. तानसेन वॉज अ ग्रेट म्यूजिशियन. ही न्यू द राग बट ही ऑल्सो न्यू दैट इट विल क्रिएट एन इंटेंस फायर इफेक्ट इन द सिंगर्स बॉडी. सो तानसेन तो बहुत ही बड़े म्यूजिशियन थे, एकदम ग्रेट म्यूजिशियन थे, और उन्हें राग दीपक का राग भी आता था. पर उन्हें ये भी पता था कि जो भी ये राग दीपक गाता है उनके बॉडी में एक इंटेंस फायर इफेक्ट क्रिएट हो जाता है. इंटेंस यानी बहुत ही गर्मी का इफेक्ट अंदर आ जाता है.
However, since the emperor wanted it, he had to sing the rag. लेकिन emperor की बात वो टालते नहीं थे. Emperor को ये सुनना था, इसलिए उन्होंने ये राग दीपक गाया. Now let's see आगे क्या होता है. Tansen sang it in a wonderful manner. The effect was such that all the lamps in the courtyard lit up by themselves. Tansen ne ye raag deepak bahut hi wonderfully gaya, bahut hi beautiful gaya. Lekin iska effect itna tha ki jo bhi courtyard mein jitne bhi lamps rakhe hue the, wo sare lamps lit ho gaye, lighten up ho gaye. But Tansen's body became so hot that he had to sit in the nearby river to cool himself. So effect तो ऐसा हुआ कि lamps सारे lit हो गए, पर Tansen की body इतनी गर्म हो गई कि उन्हें एक नदी के किनारे जाके बैठना पड़ा ताकि वो अपने आप को थोड़ा ठंडा कर सके, कूल कर सके. However, the river water began to boil and it was clear that Tansen would soon boil to death. लेकिन उल्टा ही हो गया, रिवर वाटर भी उबलने लगा, बॉयल होने लगा. अब इससे क्लियर था कि तानसेन की हालत बहुत खराब थी एंड सून ही विल बी बॉयल टू डेथ. ओ गॉड, अब क्या होगा देखते आगे. तानसेन न्यू दैट द बॉडी कैन बी कूल्ड ओनली इफ समवन सिंग्स राग मल्हार टू ब्रिंग शावर्स ऑफ रेन. तो तानसेन को पता था कि उसकी बॉडी तभी ही कूल हो सकती है जब कोई राग मल्हार यानी शावर्स ऑफ रेन, जिसको शावर्स ऑफ रेन भी कहा जाता है, वो गाए, जिससे है ना बारिश होना शुरू हो जाती है. जैसे राग दीपक के वजह से इंटेंस इफेक्ट क्रिएट होती है बॉडी में, वैसे राग मल्हार गाने से बारिश चालू हो जाती है. ही सेट आउट ऑन अ सर्च टू फाइंड समवन हु कुड सिंग राग मल्हार टू क्योर हिम. वो ढूंढने निकल गए कि कोई तो ऐसा मिले मुझे जो राग मल्हार गा सके और मेरे इस चीज़ को क्योर कर सके. In due course, he reached Vadnagar in Gujarat, where he found two sisters, Tana and Riri, who could sing Rag Malhar. So, थोड़े टाइम में वो वडनगर पहुँच गए जो गुजरात में आया है. वहाँ पे उनको दो बहना मिली जिनका नाम था ताना और रीरी. उनको उन्होंने पूछा और ताना और रीरी को राग मल्हार गाना आता था. तानसेन asked for their help. They agreed to sing Rag Malhar to cure him. तानसेन ने उन दोनों बहनों से पूछा हेल्प के लिए और दोनों बहनें अग्री हो गई राग मल्हार गाने के लिए. ताना एंड रीरी वर ऑल्सो ग्रेट म्यूजिशियंस. वेन दे सैंग राग मल्हार, रेन्स केम डाउन इन टॉरेंट्स विच कूल्ड तानसेन्स बॉडी एंड सेव्ड हिज लाइफ. जब ताना और रीरी ने ये गाना गाया राग मल्हार, क्योंकि ताना और रीरी भी बहुत ही बड़ी म्यूजिशियंस थी, ओके, व्हेन दोनों बहनों ने ये गाना शुरू किया राग मल्हार, तब सडनली बारिश होना शुरू हो गई, शावर्स ऑफ रेन के पानी की बौछार होने लगी और इससे तानसेन की बॉडी जो है वो कूल हो गई और उसकी जान बच गई. इंटरेस्टिंग ना किड्स, देखा म्यूजिक कितना इफेक्ट करता है. सो म्यूजिक इज अ वेरी गुड वे टू हील समवन. Now kids, activity 9, say whether the following statements are true or false. तो ये statements यहाँ पे दी हुई है, I guess ये वो story से related है और हमें true or false लिखना है. So let's begin. First one, Tansen sang the Deepak Rag with great perfection. Tansen ने राग दीपक यानी दीपक राग बहुत ही अच्छे तरीके से perfect way में गाया था. Yes, it is true. Second one, Only Bhairavi Raga can bring showers of rain. So kids, केवल भैरवी राग ही बारिश लेके आ सकती है? No, भैरवी राग बारिश के लिए नहीं है. भैरवी राग हम तब गाते हैं जब हम कोई सेशन एंड करने वाले रहते हैं लेट मॉर्निंग में, ओके? जबकि कौन सी राग showers of rain लेके आ सकती है? Yes, राग मल्हार. So यहाँ पे आएगा फॉल्स. थर्ड वन, तना एंड रीरी वर क्लासिकल सिंगर्स ऑफ महाराष्ट्र. सो तना और रीरी महाराष्ट्र के सिंगर्स थे? नो, वो कहाँ के सिंगर्स थे? गुजरात, जहाँ पे वडनगर में, ओके. सो यहाँ पे भी आएगा फॉल्स. ताना एंड रीरी म्यूजिक हील्ड तानसेन्स हीट ऑफ द बॉडी. जब ताना और रीरी ने म्यूजिक गाया तब तानसेन की जो बॉडी में हीट था वो हील हो गया. येस, इट इज ट्रू. फिफ्थ वन, वडनगर इज अ टाउन इन गुजरात. येस, वडनगर गुजरात में आया है. सो वहाँ पे आएगा ट्रू. लास्ट वन, सिक्स्थ वन, तानसेन हैड टू फुलफिल एम्परर अकबर्स विश. क्या ये सही स्टेटमेंट है?
तानसेन को एम्परर अकबर की विश फुलफिल करनी थी? यस, फुलफिल करनी थी, इसलिए वहाँ पे आएगा ट्रू। तभी तो उन्होंने राग दीपक गाया, राइट? सो किड्स, आई होप आपको ये स्टोरी समझ में आई है और एक्टिविटी 9 ट्रू और फॉल्स भी समझ में आ गया है। नाउ लेट्स मूव टू दी एक्टिविटी 10 ए। दिस एक्टिविटी इज अबाउट अ पोएम, इट्स अ पोएट्री ऑन अ पाइपर, एंड दिस पोएम अ पाइपर इज रिटन बाय सीमस ओ सुलिवन। सो किड्स, फर्स्टली व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अ पाइपर? A piper means a person who plays a musical instrument called pipe is called a piper. Okay, you can see the picture over here. So, let's read the poem now and I'll explain you the poem. A piper in the streets today set up and tuned and started to play. And away, away, away on the tide of his music we started on every side. सो किड्स, यहाँ पे बता रहे हैं कि जब पाइपर स्ट्रीट में आया और उसने ट्यून किया अपने पाइप को और उसने प्ले करना शुरू किया, जैसे ही उसने प्ले करना शुरू किया वो म्यूज़िक हर जगह पे फैल गया और एवरी साइड पे वो म्यूज़िक स्प्रेड हो गया। डोर्स एंड विंडोज वर ओपनड वाइड एंड मैन लेफ्ट देयर वर्क एंड केम एंड विमेन विद पेटीकोट्स कलर्ड लाइक फ्लेम। सो डोर्स और विंडोज़ जो थे वो खुल गए, जो दरवाजे सारे बंद थे वो ओपन हो गए, पूरे वाइडली खुल गए, और मैन जो है वो अपना सारा काम छोड़कर आ गए उसका म्यूज़िक सुनने के लिए, और विमेन भी पेटीकोट्स में कलर्ड लाइक फ्लेम। कलर्ड लाइक फ्लेम का मतलब होता है फ्लेम का जो कलर होता है ना, वैसे उनके पेटीकोट्स के कलर थे, लाइक ऑरेंज, येलो, ओके, सो वैसे कलर्स थे। And little bare feet that were blue with cold. So it means that बच्चे भी पाइपर का म्यूज़िक सुनने के लिए आ गए और ठंडी का टाइम था, कोल्ड था बहुत, तो उन्होंने bare feet यानी चप्पल भी नहीं पहना था, जिसकी वजह से उनका पूरा बदन जो है वो ठंड के मारे नीला पड़ गया था। ओके, went dancing back to the age of gold and all the world went grey, went gay for half an hour in the street today. So, सारे लोग वहाँ पे डांसिंग करना शुरू कर दिया जैसे कि एज ऑफ गोल्ड में करते थे। What is age of gold? जिसको हम गोल्डन एज बोलते हैं, वो पीरियड जहाँ पे mankind बहुत ही हैप्पी थे, बेटर टाइम में थे, बहुत ही प्योर थे, वो गोल्डन एज की बात की है यहाँ पे। And all the world went grey, went gay for half an hour in the street today. So, कम से कम आधे घंटे के लिए सारे world, पूरी दुनिया जो है वो grey हो गई, मतलब black and white के ज़माने में चली गई, और gay हो गई, मतलब एकदम cheerful हो गई, जैसे golden age में लोग रहा करते थे। So, kids, from this poem we can say that music creates that environment कि जहाँ पे हम सारी काम काज भूल कर अपना मस्त फन लेते हैं, इन्जॉय करते हैं, टेंशन फ्री हो जाते हैं। Isn't it beautiful, kids? Okay, now let's do activity 10B. So here the statements are given and we have to write true or false. So see the first one, the piper plays upon his pipe every day. So क्या piper अपने pipe पे रोज़ music play करता है every day? No, ये poem में today दिया हुआ है. Okay, so वहाँ पे आएगा false. Then second one, only men and women were fascinated by the piper's music. खाली men और women ही fascinated थे, attracted थे, interested थे ये piper's music में? No, बच्चे भी थे उसमें. Okay, so वहाँ पे आएगा false. Then third one, it was the summer when the piper set out to play. क्या summer season था जब piper ने अपना गाना बजाना शुरू किया? No, ठंडी का season था, winter season था. कैसे पता चला? तो वहाँ पे एक line है जहाँ पे लिखी हुई है and the little bare feet that were blue with cold. ठंडी के मारे उनके बदन जो है वो नीले पड़ गए थे. So यहाँ पे आएगा false. फोर्थ वन, एवरी वन हु हर्ड द म्यूज़िक वॉज एक्सट्रीमली डिलाइटेड. जिन्होंने भी ये पाइपर का म्यूज़िक सुना वो बहुत ही एक्सट्रीमली डिलाइटेड हो गए, बहुत ही खुश हो गए, बहुत ही प्लेजेंट फील करने लगे. येस, ट्रू. फिफ्थ वन, द पाइपर प्लेड ऑन हिज पाइप फॉर द होल डे. क्या पाइपर अपने पाइप पे पूरे दिन तक प्ले कर रहा था? नो, ओनली फॉर हाफ एन आवर. So here we will write false. Then sixth one, the piper's music had a magical impact on the listeners. जो piper का music था वो जो लोग music सुन रहे थे, listeners जो लोग music सुन रहे थे उनके ऊपर एक magical impact create कर रहा था?
यस इट विल बी ट्रू बिकॉज सारे मैन विमेन अपना सारा काम काज छोड़कर उसके ऊपर डांस करने लगे, पूरे मग्न हो गए, राइट? सो यस वो